तो गाइज यहाँ पे देखिए एक स्प्लिट एसी है, जहाँ इस एसी से बहुत सारी आवाज़ आ रही थी। इस एसी में इतना आवाज़ कर रहा था कि सोने में बहुत डिस्टर्ब हो रहा था। कस्टमर का कंप्लेन यही है कि इस एसी से बहुत आवाज़ आ रहा था। तो यहाँ पे इसके अंदर दो प्रॉब्लम था। एक पहला नंबर क्या था, इसके अंदर ब्लोअर डस्ट था, इसलिए मैंने इसको निकाल के लेकर आया। इसके बाद से सर्विस भी किया। और इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है, आइए इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझाने वाला हूँ और बताने वाला हूँ। अगर आपको कुछ डाउट हो तो कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। अगर चैनल पर पहली बार तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि हमारे चैनल पे ऐसे टेक्निकल वीडियो मिलते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम आपको बताते हैं और स्टार्ट करते हैं वीडियो की क्या प्रॉब्लम होती है आवाज़ का। देखिए, सबसे पहले अगर आपका एसी साफ़ है, साफ़ सुथरा है, क्लीन है, सर्विस है, फिर भी साउंड आती है, तो यहाँ पे एक लेफ़्ट साइड में देखिए बूस्ट होता है। ये जो ब्लोअर के सामने से टच होता है और हमारे मोटर से कनेक्ट रहता है। जो हमारा मोटर राइट साइड में ब्लोअर से कनेक्ट रहता है और लेफ़्ट साइड में ये बूश है। जहाँ पे देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ, एक रबड़ का बूश होता है और यहाँ पे कॉइल के जो नीचे के हिस्से में दबा रहता है, यानी लॉक रहता है। इसको टाइट किया रहता है स्क्रू से। तो आपको करना क्या है दोस्तों, अगर आपकी ऐसी प्रॉब्लम आती है तो बूश को बाहर निकालना है। बूश को बाहर निकालने के बाद देखिए कि बूश के अंदर इसमें देखिए एक छोटा सा एक मैग्नेट की तरह इसके अंदर है। आपको करना क्या है, उसको बाहर निकालना है। जैसे बाहर उसको निकालेंगे, टेस्टर या किसी सहायता से इसको बाहर निकालना है। देखना इसके अंदर जो बूश है ना, जब कट जाता है, यानी चलते चलते बूश को घिस जाता है। घिसने की वजह से जो हमारी मोटर की स्पीड होती है तेज़ हो जाती है। इसकी वजह से साउंड करता है। देखिए जैसे मेरे हाथ में ये बूश है, ये ख़राब हो चुका है, लेकिन आपको करना क्या है, इसी बूश को वापस पलट देना है। यानी पहले हमारा जो नीचे ऊपर के साइड में था, अब उसको क्या करना है, निकाल के उसको ऊपर की तरफ कर देना है। जो हमारा पहले जो ऊपर था उसको नीचे कर देना है, जो नीचे का हिस्सा है उसको ऊपर कर देना है। तो जैसे यहाँ पे देखिए मैं इसको बूश को अंदर लगा रहा हूँ। यहाँ पे देखिए ऐसे में लगा के आपको फिर आप एसी के अंदर लगा देंगे तो आपकी प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगी। आपका जो भी एसी से साउंड करता था, आपका साउंड नहीं आएगा। अगर आपका ये जो आप यहाँ पे बूस्ट चेंज करेंगे, अगर आपके पास अगर बूस्ट ज़्यादा इस ख़राब हो गया है तो आप मार्केट में आसानी से ले के ख़रीद के लगा सकते हैं, नया भी लगा सकते हैं, मार्केट में आसानी से मिलता है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप लोग को समझ में आ गया हो कि बूस्ट कैसे चेंज करते हैं और आवाज़ एसी से कैसे करता है। थैंक यू।